क्वेश्चन नंबर वन, द कंसेप्ट ऑफ डिस्प्लेसमेंट करंट वॉज इंट्रोड्यूस्ड बाय ए ऑप्शन न्यूटन, बी ऑप्शन एम्पियर, सी ऑप्शन मैक्सवेल, डी ऑप्शन फ्लेमिंग। द कंसेप्ट ऑफ डिस्प्लेसमेंट करंट वॉज गिवन बाय मैक्सवेल, सो इन दिस क्वेश्चन सी इज द करेक्ट ऑप्शन। द कंसेप्ट ऑफ डिस्प्लेसमेंट करंट वॉज इंट्रोड्यूस्ड बाय मैक्सवेल। क्वेश्चन नंबर टू, टू कन्वर्ट गैल्वेनोमीटर इंटू वोल्टमीटर वन शुड कनेक्ट ए ऑप्शन हाई रेजिस्टेंस इन सीरीज विद गैल्वेनोमीटर, बी ऑप्शन लोअर रेजिस्टेंस इन सीरीज विद गैल्वेनोमीटर, सी ऑप्शन हाई रेजिस्टेंस इन पैरेलल विद गैल्वेनोमीटर, डी ऑप्शन लोअर रेजिस्टेंस इन पैरेलल विद गैल्वेनोमीटर। वी नो दैट इफ वी कनेक्ट हाई रेजिस्टेंस इन सीरीज विद द गैल्वेनोमीटर then the galvanometer converter into voltmeter, and to find the high resistance which is connected in series with the galvanometer is given by R is equal to V upon IG minus capital G, where V is the voltage, IG with the current flowing through the galvanometer, and G with the resistance of the galvanometer. A is the correct option. To convert galvanometer into voltmeter, one should connect high resistance in series with the galvanometer. Question number 3, the most suitable metal for making permanent magnet is A option iron, B option steel, C option copper, D option aluminium. We know that permanent magnet is made up of material which have high corrosivity, high retentivity and high permeability. Retentivity of steel is slightly smaller than soft iron, but corrosivity is much larger than soft iron, which overcome the retentivity effect. So steel has high corrosivity, so we can use steel for making permanent magnet. B is the correct option. The most stable metal for making permanent magnet is steel. Question number 4. Current flows through uniform square frames as shown in the figure. In which case is the magnetic field at the center of the frame not zero? So here in this problem, B is the correct option, where the magnetic field at the center of the frame is not a zero. Question number 5. Ampere circle law is given by. The mathematical form of Ampere circle law is line ringer around a closed path V dot dl is equal to mu naught I. So in this question, B option is the correct option. Question number 6. Two identical current carrying coaxial loop carrying current I in opposite sense, a simple ampere loop passes through both of them once, calling the loop as C, then which statement is correct? Consider a simple ampere loop passing once through both the identical current carrying coaxial loop, then according to the Ampere circle law, the line ringer around closed path C, V dot dl is equal to mu naught I minus I is equal to zero, because the current flow through both the loop in opposite direction, hence option A is wrong. Then as line ringer around closed path C, V dot dl is equal to zero, therefore line integral around closed path C V dot dl is independent of sense of C, thus B option is correct option. There will be a point on the loop C lying at the axis of two loops A and B, where V and D are perpendicular to each other, thus option C is correct. The value of V does not vanish on various point of C, so fourth option, D option, is wrong.
बी एंड सी आर द करेक्ट ऑप्शन. क्वेश्चन नंबर 7, द करेक्ट प्लॉट ऑफ द मैग्नीट्यूड ऑफ मैग्नेटिक फील्ड बी वर्सेस डिस्टेंस आर फ्रॉम द सेंटर ऑफ द वायर इज इफ द रेडियस ऑफ द वायर इज आर. सो हेयर बी ऑप्शन इज द करेक्ट ऑप्शन. फ्रॉम द सेंटर ऑफ द वायर द मैग्नेटिक फील्ड गोज ऑन इंक्रीजिंग अप टू सरफेस एंड व्हेन वी मूव अवे फ्रॉम द सरफेस ऑफ द वायर इट गोज ऑन डिक्रीजिंग. क्वेश्चन नंबर 8, द नेचर ऑफ पैरेलल एंड एंटी पैरेलल करंट आर. ए ऑप्शन पैरेलल करंट्स रिपेल्स एंड एंटी पैरेलल करंट अट्रैक्ट. बी ऑप्शन पैरेलल करंट अट्रैक्ट एंड एंटी पैरेलल करंट रिपेल. सी ऑप्शन बोथ करंट अट्रैक्ट. डी ऑप्शन बोथ करंट रिपेल. इन फर्स्ट केस यू कैन सी दैट द मैग्नेटिक फील्ड कैंसल ईच अदर बिटवीन द कंडक्टर व्हाइल दे एड आउटसाइड फॉर टू पैरेलल कंडक्टर्स विद करंट मूविंग इन द सेम डायरेक्शन. एज ए रिजल्ट द कंडक्टर आर अट्रैक्टेड टू वन अनदर. एंड इन द नेक्स्ट केस वेयर द कंडक्टर हैव करंट फ्लोइंग इन अपोजिट डायरेक्शन द फील्ड लाइन्स एड बिटवीन देम व्हाइल दे कैंसल आउटसाइड. दिस रिजल्ट इन अ नेट रिपल्शन बिटवीन द टू कंडक्टर्स. व्हेन द करंट फ्लोइंग इन द सेम डायरेक्शन देन देयर इज अ अट्रैक्शन एंड व्हेन द करंट इन अपोजिट डायरेक्शन देन देयर इज अ रिपल्शन. सो बी इज द करेक्ट ऑप्शन. पैरेलल करंट अट्रैक्ट एंड एंटी पैरेलल करंट रिपेल. क्वेश्चन नंबर 9, द मैग्नेटिक मोमेंट ऑफ करंट आई कैरिंग सर्कुलर कॉइल ऑफ रेडियस आर एंड नंबर ऑफ टर्न्स एन वेरीज एज ए ऑप्शन 1/r². बी ऑप्शन 1/r. सी ऑप्शन r. डी ऑप्शन r². इन दिस क्वेश्चन डी इज द करेक्ट ऑप्शन. द मैग्नेटिक मोमेंट ऑफ करंट आई कैरिंग सर्कुलर कॉइल ऑफ रेडियस आर एंड नंबर ऑफ टर्न्स एन वेरीज एज r². क्वेश्चन नंबर 10, अ करंट कैरिंग लूप इज प्लेस्ड इन अ यूनिफॉर्म मैग्नेटिक फील्ड. द टॉर्क एक्टिंग ऑन इट डज नॉट डिपेंड अपॉन ए ऑप्शन एरिया ऑफ लूप. बी ऑप्शन वैल्यू ऑफ करंट. सी ऑप्शन मैग्नेटिक फील्ड. डी ऑप्शन नन ऑफ दीज. वी नो दैट अ करंट कैरिंग लूप व्हेन इट इज प्लेस्ड इन अ यूनिफॉर्म मैग्नेटिक फील्ड टॉर्क एक्टिंग ऑन इट एंड इट इज डिपेंड अपॉन एरिया ऑफ द लूप वैल्यू ऑफ द करंट मैग्नेटिक फील्ड. सो हेयर इन दिस क्वेश्चन डी इज द करेक्ट ऑप्शन. नन ऑफ दीज.